बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं उज़र खान और आप देख रहे हैं हरफ इजहार। नाजरीन, आज कनाडा के शहर लंदन ओंटारियो में एक अफसोसनाक वाकया पेश आया है, जिसमें एक मुतासिब गोरे ने एक मुस्लिम फैमिली जिसका ताल्लुक पाकिस्तान लाहौर से था, उन्हें मजहबी शनाख्त की बुनियाद पर मनसूबा बंदी के साथ ट्रक के साथ कुचल के शहीद कर दिया है। ये वाकया कनाडा में पेश आया है, जिसको दुनिया भर के लिए, अकलियतों के लिए और मुसलमानों के लिए महफूज तरीन मुल्क समझा जाता है। लेकिन मुस्लिम दुश्मनी अब इंतहाओं पर पहुंच चुकी है कि मुसलमानों को, अकलियतों को दुनिया के किसी भी खित्ते में, किसी भी जगह पर उन्हें तहफ़्फ़ुज़ हासिल नहीं है। खास तौर पर 9/11 के बाद मुस्लिम दुश्मनी को जिस तरह हवा दी गई, जिस तरह मीडिया के जोर पर प्रोपेगेंडा लॉन्च किया गया, इस्लाम को और अहले इस्लाम को दबाने की कोशिश की गई है, उसके नतीजे में मुसलमानों के खिलाफ जो शिद्दत पसंदाना जज्बात उभरे हैं, उसकी वजह से दुनिया भर के मुख्तलिफ गैर मुस्लिम ममालिक में मुसलमानों को टारगेट किलिंग का निशाना बनाया जाता रहा है। कभी मसाजिद में घुसकर फायरिंग की गई, कभी गलियों और बाजारों में उन्हें टारगेट करके गोलियों के साथ शहीद किया गया, कभी गाड़ियों से कुचलने की मज़मूम कोशिशें की गई, जिसके नतीजे में मुसलमान कुफ़ार के ममालिक में अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार हैं। लेकिन इन तमाम साजिशों के बावजूद इस्लाम को मिटाने की, दबाने की जितनी भी कोशिश हो रही हैं, इस्लाम उतनी ही कुव्वत के साथ सबसे ज्यादा इन मगरबी ममालिक में फैल रहा है। लेकिन यहाँ पर जो दोहरा मयार नजर आ रहा है वो ये है कि मुस्लिम ममालिक में जहाँ कहीं अकलियतों के खिलाफ किसी किस्म का कोई नाखुशगवार वाक़या पेश आता है, वहाँ इस्लाम को बहुत ज़्यादा हदफ़े तनकीद बनाया जाता है। शिद्दत पसंदी को, दहशत गर्दी को इस्लाम के साथ जोड़ करके मज़हब इस्लाम को बदनाम करने की कोशिश की जाती है। लेकिन जब कहीं कुफार के ममालिक में, गैर मुस्लिम ममालिक में मुसलमानों के खिलाफ या किसी भी अक़लियत के खिलाफ कोई इस किस्म का दहशत गर्दी का वाक़या पेश आता है, तो वहाँ कोई ये तनकीद नहीं करता कि इनकी जमहूरियत, इनकी सेकुलरिज्म दूसरे तबकात के खिलाफ नफरत और शिद्दत पसंदी सिखा रहा है। वहाँ पर अक़लियतों के हकूक़ की वो बाअसर आवाज़ नज़र नहीं आती जो मुसलमान ममालिक में अक़लियतों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए लोग आवाज़ उठाते हैं। जिस तरह ये मुस्लिम ममालिक में इस्लाम को मिटाने, दबाने और इस्लाम के खिलाफ नफरत फैलाने में ये किरदार अदा कर रहे हैं, इन अक़वाम आलम को एक बार इस्लाम के झंडे तले आना होगा। आज नहीं तो कल इंशाअल्लाह इस्लाम का परचम सर बुलंद होगा। इनकी साजिशें, इनकी नफरतें दम तोड़ जाएंगी। इनका हर एक हथियार इन्हीं के खिलाफ इस्तेमाल होगा। इस्लाम के खिलाफ इन्होंने जिस तरह 9/11 के बाद साजिश की थी, आज दुनिया के तमाम आदाद शुमार इस बात पर गवाह हैं कि मगरब में, यूरोपियन ममालिक में इस्लाम ही सबसे ज्यादा फैलने वाला मजहब है, जिसको लोग अब कबूल कर रहे हैं और इनके प्रोपेगेंडे, इनकी साजिशें दम तोड़ रही हैं, उनमें अब दम नहीं रहा। लिहाजा ये जो शिद्दत पसंदाना वाकयात मुसलमानों के खिलाफ, इस्लाम के खिलाफ इस्तेमाल हो रहे हैं, उस पर तमाम दुनिया के इंसाफ पसंद लोगों को सोचना होगा, समझना होगा कि मुसलमानों के खिलाफ इस जहरीला प्रोपेगेंडे को अब बंद होना चाहिए। अगर आप लोग मुसलमानों के खिलाफ इस जहरीले प्रोपेगेंडे को या नफरत उभारने के जज्बात को खत्म करने की कोशिश नहीं करते हैं, तो यह खुद तुम्हारे लिए वबाल जान बनेगा। इन गोरे कुफार में न सिर्फ ये कि नफरत का जज्बा मुसलमानों के खिलाफ है, बल्कि अपने ही हम मजहब, अपने ही हम वतन, दीगर नस्ली कौमियत के खिलाफ भी वो इन नफरत का इजहार करते रहते हैं। कोई भी उनके हाथों से महफूज नहीं है। लिहाजा इनके खिलाफ भी दुनिया को सोचना होगा और उनके खिलाफ मुनज़्ज़म कार्रवाई करना होगी और दहशत गर्दी की अदालतों में इनके खिलाफ कानून हरकत में आना चाहिए, इनके खिलाफ केस चलना चाहिए और ताकि आइंदा मुसलमानों के खिलाफ होने वाले इन वाकयात को रोका जा सके। नाज़रीन, अगर आप मेरी इस बात से मुत्तफिक हैं तो मेरी इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तमाम दोस्तों का बहुत शुक्रिया।